Assalamu alaikum students, I hope you all are doing well. Let's get start our today's lesson. In our previous lecture, we have completed chapter number 7. Now we are going to start chapter number 8, which is about measurement of physical quantities. In this chapter, we will learn about various physical quantities and about the methods by which we can measure these quantities. Firstly, we need to note that what are physical quantities. Physical quantities are basically those quantities which are measurable or which can be measured. For example, length, mass, time, volume, etc. These all quantities are measurable, so these quantities are known as physical quantities. For example, to describe a brick, we can measure its length, width, height and mass. So we can say that length, mass, height, time, etc. all these quantities are physical quantities as these quantities are measurable. Students, in our daily life, we need to measure various physical quantities. So how can we measure a physical quantity? Usually, we measure a physical quantity by comparing it with standard quantity. For example, if we want to purchase some sugar, we must know how much quantity of sugar we need. So, the standard quantity which is used for measuring an unknown quantity is known as unit. For example, for mass, we usually use the units of kilogram. So, the standard quantity which is used to measure an unknown quantity is known as unit. And we use different units for different physical quantities. For example, for length, we use units of meter, and for mass, we use units of kilogram. For temperature, we use units of degree or Fahrenheit. So all physical quantities have units, which are actually standard quantity by which we can measure a particular physical quantity. So students, various standard units have been in use in different parts of the world, and this creates confusion for the scientist. This problem was solved in the conference of the scientists from all over the world, and this conference recommended the use of International System of Units, and it is abbreviated as SI, International System of Units. This conference proposed that all the countries of the world should adopt the system of same kind of standard units. According to this system, the unit for length is meter, for mass is kilogram, for time is second, and for volume is cubic meter. So students, physical quantities वो quantities होती हैं, वो मिकदारें होती हैं जिनकी पैमाइश की जा सके, जिनको measure किया जा सके. For example, length, mass, time, volume, ये सारी वो quantities हैं जिनको हम measure कर सकते हैं. तो इस वजह से इन क्वांटिटीज़ को हम फिज़िकल क्वांटिटीज़ कहते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हमने ब्रिक को डिस्क्राइब करना हो तो उसके डिस्क्रिप्शन के लिए हम उसकी लेंथ, उसकी वेट, हाइट, मास, इन सब को फाइंड कर सकते हैं. तो इस वजह से ऐसी वो तमाम क्वांटिटीज़ जिनको हम मेजर कर सकें, उन तमाम क्वांटिटीज़ को फिज़िकल क्वांटिटीज़ कहते हैं. तो स्टूडेंट्स, हमें अपनी डेली लाइफ में बहुत सारी फिज़िकल क्वांटिटीज़ को मेजर करना पड़ता है. अब फिज़िकल क्वांटिटीज़ को कैसे मेजर किया जाता है? जितनी भी फिज़िकल क्वांटिटीज़ हैं उनको हम किसी स्टैंडर्ड क्वांटिटी यानी जो कोई मियारी मकदार होती है उससे कंपेयर करके मेजर करते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर हम 5 kg शुगर परचेज़ करते हैं तो ये जो किलोग्राम है ये एक स्टैंडर्ड क्वांटिटी है, और शुगर का जो मास है वो एक फिज़िकल क्वांटिटी है. तो इस तरह से फिज़िकल क्वांटिटी को किसी स्टैंडर्ड क्वांटिटी के साथ कंपेयर करके हम मेजर कर सकते हैं. ये जो स्टैंडर्ड क्वांटिटी होती है जिसको किसी भी अननोन क्वांटिटी को मेजर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, इसको यूनिट कहते हैं. जैसे हम मुख्तलिफ फिज़िकल क्वांटिटीज़ के लिए मुख्तलिफ यूनिट्स इस्तेमाल करते हैं, मास के लिए किलोग्राम, लेंथ के लिए मीटर, टेम्परेचर के लिए सेंटीग्रेड और फॉरनहाइट. इस तरह से वो स्टैंडर्ड क्वांटिटी जिसको हम फिज़िकल क्वांटिटी को मेजर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, उस स्टैंडर्ड क्वांटिटी को यूनिट कहा जाता है. तो स्टूडेंट्स, दुनिया के मुख्तलिफ कंट्रीज़ में मुख्तलिफ स्टैंडर्ड यूनिट्स इस्तेमाल किए जाते थे.
तो स्टैंडर्ड यूनिट्स के डिफरेंट होने की वजह से जो साइंटिस्ट हैं उनको यूनिट्स को कन्वर्ट करने में बहुत प्रॉब्लम होती थी। तो इस वजह से 1960 में दुनिया के तमाम साइंटिस्ट की एक कॉन्फ्रेंस हुई और इस कॉन्फ्रेंस में साइंटिस्ट ने प्रपोज़ किया कि हमें ऑल ओवर द वर्ल्ड एक ही तरह के स्टैंडर्ड यूनिट्स को इस्तेमाल करना चाहिए। इस कॉन्फ्रेंस में साइंटिस्ट ने ये प्रपोज़ किया कि हमें ऑल ओवर द वर्ल्ड एक ही तरह के स्टैंडर्ड यूनिट्स इस्तेमाल करने चाहिए। तो ये जो एक ही तरह के स्टैंडर्ड यूनिट्स को इस्तेमाल करने का सिस्टम बनाया गया, तो इस सिस्टम को सिस्टम इंटरनेशनल कहा जाता है और इसे SI से डिनोट किया जाता है। इस सिस्टम के मुताबिक लेंथ यानी लंबाई के लिए जो यूनिट इस्तेमाल किया जाता है वो है मीटर, मास के लिए जो यूनिट इस्तेमाल किए जाते हैं वो है किलोग्राम, और टाइम यानी वक्त के लिए जो हम यूनिट इस्तेमाल करते हैं वो है सेकेंड, और वॉल्यूम के लिए यूनिट इस्तेमाल किया जाता है क्यूबिक मीटर। ओके स्टूडेंट्स, हियर आवर फर्स्ट क्वेश्चन इज़ व्हाट आर फिजिकल क्वांटिटीज़। द क्वांटिटीज़ विच कैन बी मेजर्ड आर कॉल्ड फिजिकल क्वांटिटीज़, फॉर एग्जाम्पल लेंथ, मास, टाइम, वॉल्यूम एट्सेट्रा। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ हाउ वी कैन मेजर अ फिजिकल क्वांटिटी। टू मेजर अ फिजिकल क्वांटिटी वी कंपेयर इट विद सम स्टैंडर्ड क्वांटिटी। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ डिफाइन यूनिट। We need a standard quantity for measuring unknown quantity. This standard quantity is called unit. Then the next question is, what do you know about international system of units? In the answer of this question, you will write about international system of units, which was proposed by the scientists from all over the world. And according to this system, all the countries of the world should adopt a system of same kind of standard unit. ओके स्टूडेंट्स, आज के लेसन में हमारे पास जो सवाल नंबर एक है कि फिजिकल मिकदारें क्या हैं, ऐसी मिकदारें जिनकी पैमाइश की जा सके फिजिकल मिकदारें कहलाती हैं। लंबाई, मास, वक्त, वॉल्यूम वगैरह तमाम फिजिकल मिकदारें यानी फिजिकल क्वांटिटीज़ हैं। इसके बाद हमारे पास अगला सवाल है, फिजिकल मिकदार की पैमाइश कैसे की जाती है। फिजिकल मिकदार की पैमाइश करने के लिए हम इसका किसी मियारी मिकदार के साथ मुवासना करते हैं। सवाल नंबर तीन है, यूनिट की तारीफ करें। किसी नामालूम मिकदार की पैमाइश करने के लिए हमें किसी मियारी मिकदार की ज़रूरत होती है, ये मियारी मिकदार यूनिट कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिट्स का इंटरनेशनल सिस्टम के बारे में आप क्या जानते हैं। तो इस सिस्टम के बारे में आप बताएंगे कि पूरी दुनिया के साइंटिस्ट की एक कॉन्फ्रेंस हुई और इस कॉन्फ्रेंस में ये सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाया गया। इस सिस्टम के मुताबिक दुनिया के तमाम ममालिक में एक ही तरह के स्टैंडर्ड यूनिट्स का इस्तेमाल किया जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, आज का लेसन आप लोगों का यही तक है। इसमें जो आपको क्वेश्चंस बताए गए हैं इनको आप लोगों ने अच्छी तरह से तैयार कर लेना है। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।